जेब्रा मूली का पौधा लगाता है और उधर शेर भी एक गाजर का पौधा लगाता है। जेब्रा रोज आता और मूली के पौधों को थोड़ा थोड़ा पानी डाल देता। इधर शेर भी रोज गाजर को पानी देता। दोनों खूब मेहनत करते और कुछ महीनों में गाजर और मूली के पौधे बड़े लंबे पेड़ बन गए और जेब्रा ने मूली को जमीन से उखाड़ा और उसे काटा तो सोने के सिक्के निकले। जब शेर ने गाजर को काटा तो उसमें से काले बिच्छू निकले। अब जेब्रा सोने के सिक्के सब्सक्राइबर को बांटने के लिए चल देता है। तो जल्दी सब्सक्राइब करो, आपके घर भी जेब्रा।